वेलकम टू स्माइल विद सारा। एंड आज अनदर ट्रैवल व्लॉग पे हम लोग निकल पड़े अपने सफ़र पे और आज हम जा रहे हैं लेक टाहो। जी हाँ, बहुत ही खूबसूरत जगह है। इट्स लाइक 4 आवर्स ड्राइव फ्रॉम फ्रीमॉन्ट और हम लोग अभी बस रास्ते में आपको दिखाऊंगी। स्नो स्टॉर्म आया हुआ है, फिंगर्स क्रॉस्ड के आगे हम लोग खैरियत से पहुँचे हैं। कार्स में चेन्स रखी हुई हैं कि इन केस ऑफ इमरजेंसी अगर बहुत बर्फ़ पड़े तो हम चेन्स टायर पे चढ़ा दें। सो एंजॉय करें जर्नी। On our way to Lake Tahoe, what a beautiful weather. ये देखिए जी, ये अभी रास्ते में बारिश हुई है। इतनी खूबसूरत ग्रीनरी है, बहुत खूबसूरत मौसम है और ये विंड मिल्स हैं। इट्स ब्यूटीफुल। लेक टाहो वाली रोड पे पहुंच चुके हैं और बिल्कुल बर्फ पड़ रही है, बहुत ज़बरदस्त किस्म की, बहुत प्यारा मौसम है। हमें स्पीड अपनी बहुत कम रखनी है। माशाल्लाह, इतना खूबसूरत अल्लाह की रहमत बहुत हैवी स्नोफॉल हुई है। लाइट्स में चेन्स गाड़ियों पे लोगों ने चढ़ा दिए हैं। माशाल्लाह, मेरे बोल गाड़ी है जो बर्फ साफ कर रही है। ओह माय गॉड, ये क्या कर रहे हो? मामा सर पे आप मार रही हैं मेरे को। अब हम सिस्को ग्रूव पे जा रहे हैं। ये देखिए, अगर आपको मैं दिखाऊं, फॉलो करता है वो साफ भी करता है। ये स्पिन आउट ही देखिए अभी एक गाड़ी जो ये उतर गया, देखा हेल्प कराने में। तो मैं कह रही थी ना, लोग हेल्प कराते हैं। हेल्प मुझे क्या मैं कर सकता हूँ? उसकी गाड़ी आगे खाई में जा रही है। खाई है ही नहीं आगे, घर बने हुए आगे।
सुबह निकल चुके हैं एंड बहुत ज़्यादा स्नो स्टॉर्म आ रहा है। यूट्यूब की मैं अपनी वीडियो बना रही हूँ जो लेक टाहो। ओह माय गॉड, 1 mile इफ ये आगे से बनाओ सर, जैसे वो तूफान आ रहा है। हाँ बनाओ, पकड़ो। खैर एक मिनट मैं इसको डायरेक्ट हाँ लेफ्ट हो जा। ओह माय गॉड, फ्लरीज। अच्छा, जब ये पड़ रही है तो इतनी ठंड नहीं है वैसे। Who's that? यहाँ जो है सब कुछ 3 बजे बंद हो जाएगा, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि नहीं मैं तो हम लोग अपना ड्राइव थ्रू से लेकर फिर जाएंगे। जी अभी हम लोग लेक टाहो में फ्लरीज पड़ रही हैं, बहुत ही प्यारा मौसम है। वी आर एंजॉयिंग। देखिए जी, यहाँ आप लोग करते हैं बोर्ड, स्नोबोर्ड्स। और ये एक एक्टिविटी है जो आप टाहो में कर सकते हैं, टाहो बोर्डिंग, ट्यूब टाहो। सो इट्स और आज क्रिसमस भी है इधर लेक टाहो में। People are really enjoying। बहुत ठंड है, आप दरख्त देख सकते हैं। अगर मैं आपको थोड़ा सा जूम भी नहीं हो रहा, हाथ भी काम नहीं कर रहे, लेकिन आपको थोड़ा थोड़ा फील हो रहा होगा। बहुत तेज डेजर्ट शुरू हो गया है और Artemis Cafe. Yeah, finally we found a halal place and I'm really excited I found a halal place here. इतना खूबसूरत लग रहा है ना माशाल्लाह। Christmas night and it is simply beautiful. हम लोग यहाँ खाना खाने आए हैं। मैं हलाल रेस्टोरेंट बहुत ढूंढ रही थी। लेक टाहो आए तो आपको हलाल ऑप्शन मिल जाएगी आर्टेमिस कैफे एंड आई एम सुपर एक्साइटेड फॉर दिस। ये देखिए जी, दिस इज आर्टेमिस लेक फ्रंट कैफे एंड आई एम रियली एक्साइटेड फॉर दिस बिकॉज अक्सर आकर ऐसी जगहों पर हलाल चीज़ें नहीं मिलती। और ये आग के पास हम लोग वाओ, बहुत ही प्यारा लग रहा है माशाल्लाह। यार रात को बहुत गंदा स्टॉर्म आएगा। ये लोग कहाँ खा रहे हैं? नहीं, Artemis Cafe।
बैठे हुए हैं आर्टेमिस कैफे में और डैलस बॉयज आए हुए हैं कोई डैलस के बहुत मशहूर एक वो हैं नुमान गिल। अस्सलाम वालेकुम। नुमान आप हैं वो तो उस्मान है क्या हो गया? और इनकी रिसेम्बलेंस आप लोग मुझे लिख के बताएं किन से मिलती है? इंडियन एक्टर हैं, कपूर फैमिली से ताल्लुक है उनका। आपने Why not? I am. He is live, Facebook live. बताइए इनको। आप स्माइल विद सारा को बोलो ना सब्सक्राइब करें। ड्रामे करने बस नहीं आप बोले ना कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब चैनल को तो बोलो ना नोमी सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे। Actually, he is not interested. She will speak. Oh my God. I love Pamela. Okay. अभी जी हम लोगों ने डिनर कर लिया है। अब हम अपने होटल में वापस जा रहे हैं। Once again, lovely flurries on Christmas evening. It's a white Christmas. अब हम अपने खाना खा के घर को होटल में जा रहे हैं। उधर वो होटल एंड कैसीनो एंड हाराज एंड हार्वीज दोनों बहन भाई थे। ये देखिए बिल्कुल कवर्ड है कार। उफ अल्लाह, या हैरास की हम पार्किंग में हैं और ये जो आप देख रहे हैं सारे फ्लरीज हैं।
पड़ी जा रही है बर्फ। देखिए एंटर हो रहे हैं हम लोग, ऐसे हम जाएंगे होटल। ओ माय गॉड इट्स सो कोजी। पुश करें, तुम लोग करो ना, जाओ। फिर घूमते हैं पूरा, चलो। क्रिसमस ट्री, ये कैसीनो है और यहाँ गेम्स होती हैं, जैसे कि आपको इसमें क्या करना होता है, मतलब एक साथ लाइन में एक कार्ड होते होंगे ना, एक जैसे। हाँ ये गेम किंग है, जैसे वो डिफरेंट है। और अक्सर आपको बड़ी उम्र के लोग यहाँ बड़े शौक से बैठे हुए नजर आएंगे, है ना। हम आए हुए हैं 25 दिसंबर को, और ये जो है हार्वेज का ये है लैंडमार्क बनाते हैं ये स्टारबक्स। एंड नाउ गोइंग टुवर्ड्स एलिवेटर, और अपने रूम में जा रहे हैं। हाँ भेज दी। ये देखिए जी, अभी हम लोग पिज़्ज़ा पार्टी कर रहे हैं लेक टाहो में, और हम पिज़्ज़ा खा रहे थे। हमने कहा पिज़्ज़ा खाए हमने, और रिंग भेजो या मेरे ब्लॉग में देखिएगा, स्माइल विद सारा में। हाँ जी, क्या हाल है जी? आज हमें लेक टाहो में मिल गए ये। कैसे हैं आप? पिज़्ज़ा मज़े के लगे? बड़ा मज़ा आया। वैसे मुझे खुद इतने अच्छे लगे, मैं पिज़्ज़ा नहीं खाती। नवादा आके पहली मजेदार चीज खाई है। वाकई मैंने भी यही बात है। हम उस ये जो मॉन्ट ब्लू है, इधर से हमने चेकआउट किया मॉन्ट ब्लू से, और हम अब आ गए क्रॉस कर कर रोड, ये वाली जो आपको नज़र आ रही है, इधर से हमने क्रॉस किया और हम हार्वीज आ गए हैं। जस्ट आप व्यू देखिए इधर का, सुभान अल्लाह, इतना खूबसूरत है। ये लेक है पीछे और ये पहाड़ है लेक टाहो के। स्नो स्टॉर्म अभी तक आ रहा है लेकिन कम हो रहा है, उम्मीद है इंशाल्लाह कम हो जाएगा। बट इट इज़ अ ब्यूटिफुल व्यू। और ये रूम है, बहुत ही कंफर्टेबल है माशाल्लाह। मैं आपको दिखाती हूँ इधर से। आप ये इसका रेस्ट रूम देखिए आप सिर्फ कितना बड़ा है। ये शावर एरिया, ये और ये देख रहे हैं आप क्या मज़े का वो है। ये देखिए मैं आपको जूम करके लेक दिखा रही हूँ, एंड बिल्कुल फ्रीजिंग ये जो है ना, बस लेक फ्रीज नहीं हुई भी, वरना आप हवा को फील कर रहे हैं कि कैसे बर्फ उड़ रही है। ओह माय गॉड, दिस इज सिंपली ब्यूटीफुल। ये देखें आप पहाड़, स्नो स्टॉर्म आया हुआ है। गाड़ियाँ आप देख रहे हैं कि कैसे बिल्कुल ऑलमोस्ट इसमें धंसी हुई है, घर भी। और अभी जो यहाँ टेम्परेचर है वो -8 है। ओह माय गॉड, अभी लोग
लेक तो बिल्कुल बंद है। ये देखिए अभी रात को मैंने कहा चलो थोड़ी सी एक्सरसाइज कर ली जाए, बिकॉज बैठ के बहुत ही बोरिंग हो गया था, तो फिर मैं आई हूँ इधर। ये देखें यहाँ इन्होंने फॉर सेल भी बहुत चीज़ें रखी होती हैं। और ये मैं बिल्कुल सब कुछ ही बंद है यार, बहुत ही बोरिंग है यार, सब कुछ बंद हो गया। मैं मेरा खाली लॉबी में बैठती हूँ, चिल करूँगी। फाइनली अब हम जो है आज चेकआउट कर रहे हैं, दुआ करेंगे हम लोग पहुँच जाए। सुना है रोड्स खुल गई हैं, मैं रास्ते में आपको दिखाऊंगी। बहुत रश है रोड्स पे क्योंकि लोग काफ़ी दिनों से फंसे थे और आज निकले हैं। अब एलिवेटर्स हैं ये सारी, और मैंने एलिवेटर बुलाई, आई गेस ये वाली आई है या पता नहीं कौन सी आई है। ये मैंने लॉबी में करा और ये लॉबी में आ गई। स्टारबक्स सारे लोग स्टक हैं और We really had fun, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह करे अब आगे का सफर खैर आफियत हो। Finally we are going. Oh my God, कुछ सर पे ना गिर जाए। चलो ये रास्ते में बस हम जा रहे हैं 50 हाईवे 50 वेस्ट पे हम पहुंच चुके हैं। और अब दरख्तों पे देख रहे हैं आप, फुली ये दरख्त कवर्ड है और कह रहे हैं कि इनमें से वो भी गिर रही है बर्फ। ये देखिए जी इतना खूबसूरत, ओह माय गॉड।